हेलो गाइस। कोरोना वायरस एक ऐसी बीमारी है जो कि जानलेवा है। इससे बचें और आप अपनी सेफ्टी का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। लेकिन गाइस, कुछ बीमारियां ऐसी होती है जिसे हम खुद अपने हाथों से ही बनाते हैं, जैसे कि एयर कंडीशनर, कूलर और फ़ैन। अब आप कहेंगे एयर कंडीशनर और कूलर फ़ैन से किस तरह से बीमारियां हो जाती है, क्योंकि ये तो बेसिकली हमको हवा ही देती है ना, इससे कोई जेम्स पैदा होते हैं, इससे क्या हमारे को बीमारियां हो सकती हैं। तो इसका जो सवाल का जवाब है वो हाँ है, हाँ में ही होगा। इसका क्यों हाँ में जवाब होगा कि जब सर्दी आती है, ठीक है, पहले तो आप गर्मी के अंदर बहुत सारी एसियाँ चलवा लेते हो, फिर जब सर्दी आती है तो गाइस हम एसियों को बंद कर देते हैं, ठीक है। उसके अंदर काफ़ी सारी डस्ट वगैरह जमा हो जाती है, बहुत सारी डस्ट जमा हो जाती है। तो डस्ट जमा होने की वजह से क्या होता है कि उसके अंदर काफ़ी सारे जैम्स हो जाते हैं, जैम्स जमा हो जाते हैं। तो उसके अंदर क्या होता है, जब गर्मी आती है तो गर्मी के समय हम फिर से एयर कंडीशनर को चालू करवाते हैं, ठीक है। हम डायरेक्टली सॉकेट के अंदर पिन को डालते हैं और डायरेक्टली हम एयर कंडीशनर को ऑन करते हैं। तो जब भी हम एयर कंडीशनर को ऑन करते हैं तो उसके अंदर से काफ़ी सारी धूल और मिट्टी पहले शुरुआत में निकलती है। वो क्यों निकलती है? क्योंकि उसके जो कंडेंसर होते हैं, कंडेंसर की जो जालियाँ होती है उसके ऊपर काफ़ी सारे डस्ट होती है, और डस्ट के साथ में जर्म्स यानी कि बैक्टीरियास, बहुत सारी बीमारियों वाले बैक्टीरियास उसके अंदर जमा होते हैं। जैसे ही आप उस एयर कंडीशनर को चलाते हो तो वो जेम्स, जो वो फ़ैन होता है, वो जो रोट करता है, उसी जो आउटपुट वाले हवा जो आउटपुट होती है वहाँ से बहुत सारा जर्म्स निकलता है। जो बैक्टीरियास होते हैं वो अंदर से बहुत सारे निकलते हैं और वो हमारी सांस में और अंदर जाते हैं, और जिससे कि हमें बहुत बड़ी बड़ी बीमारियां हो सकती है। तो गाइस, इस चीज़ को बचने के लिए आपको क्या करना होगा? तो गाइस, सबसे पहले इस चीज़ से बचने के लिए आपको ये करना होगा कि एसी को सर्विस सेंटर से काफ़ी अच्छे से धुलवाई करवा लें। जी हाँ गाइस, सबसे इम्पोर्टेंट काम होता है जब सर्दी आती है तो सर्दी में क्या है, हम एसी को बंद कर देते हैं, और गर्मी आती है तो उस समय क्या करते हैं कि हम एसी चालू करते हैं। तो चालू करने से पहले आपको सर्विस सेंटर से कॉल कर लीजिए और उसको बुला लीजिए और उसको कहें कि इस एसी को कंप्लीट सर्विस कर दीजिए। और लोकल मार्केट से भी आप करवा सकते हैं, लेकिन सर्विस ऐसी करवाएं जो कि मशीन हो, उसके हाथ में मशीन हो, और आउटडोर और इंडोर इन दोनों को वाटर से सर्विस होना चाहिए। लेकिन आउटडोर जो है उसको भले ही आप वाटर से ना भी करवाएं तो टेंशन नहीं है, लेकिन इंडोर है ना, इंडोर से आप वाटर से ही उसकी सर्विस करवाएं। क्योंकि बात यह है कि आप जब वाटर से सर्विस करवाएंगे तो उसके ऊपर जितनी भी जो जैम्स वाले, जो जितनी भी वो बैक्टीरिया, कीटाणु वगैरह होते हैं, और जितनी भी मिट्टी होती है, रेत वेत होती है, वो सारी की सारी सफ़ा हो जाती है और वाटर के ज़रिए वो नीचे आ जाती है। फिर हम जब भी एयर कंडीशनर को ऑन करेंगे तो उससे क्या है, हमें बिल्कुल भी बीमारियां नहीं होगी। तो गाइस, तभी तो आपने देखा होगा कि एयर कंडीशनर के अंदर वो एक डस्ट वाला लगाया जाता है, एक जाली लगाई जाती है। उससे क्या है कि हमें काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स होते हैं। इससे कि क्या, सबसे पहले तो एयर कंडीशनर ख़राब भी नहीं होता, दूसरी हमें बीमारियों से भी बचने का मौका मिल जाता है। तो गाइस, आपको याद रखना है, सबसे ज़्यादा बीमारी करने वाला कूलर होता है। जी हाँ गाइस, अब आप कहेंगे कि नॉर्मल आदमी होते हैं वो एसी नहीं ला सकते। जी हाँ, वो तो आपकी बात सही है, नहीं ला सकते। लेकिन जब भी आप कूलर गर्मी में स्टार्ट करें तो पूरी उसकी वो जो होती है ना घास, वो घास न्यू लगा दें, न्यू वाली घास लगा दें। और जितना भी उसका ड्रम होता है, कूलर का जो अंदर का जो ड्रम होता है, उसको कम्प्लीटली साफ़ कर दें, वो भी अच्छे से साफ़ कर दें। मतलब बिल्कुल भी उसके अंदर जर्म्स नहीं होना चाहिए, क्योंकि गैस से पानी जो होता है उसके अंदर पूरे साल तक ठहरा होता है, पूरे साल तक उसका पानी उस कूलर के अंदर होता है। दूसरी बात, उस कूलर के अंदर होने के बाद उसके अंदर जर्म्स पैदा हो जाते हैं, मतलब कि कीटाणु उसके अंदर बहुत सारे पैदा हो जाते हैं। फिर हम साफ़ सफाई भी करते हैं ना, कूलर को साफ़ भी करते हैं ना, तो भी वो कीटाणु हमारे को उड़ के हमारे शरीर में लग सकते हैं, तो उससे भी बहुत सारी बीमारियां हो सकती है। तो गाइस, ये बेसिक नॉलेज थी आपको समझाने के लिए कि एसी जब गर्मी आए तो एसी को फुल सर्विस करवाएं, अगर गर्मी आए तो कूलर को अच्छे से साफ़ करवाएं, और कमरे का जो फ़ैन होता है उसको भी डस्ट से बचाएं। मतलब उसके ऊपर बहुत सारी डस्ट हो जाती है, क्योंकि वो बंद रहता है। उस डस्ट की वजह से काफ़ी सारा हमें बीमारियों का सामना करना पड़ता है। तो कुछ बीमारियां हम खुद बनाते हैं और कुछ बीमारियां तो कुदरत की तौर से ही आती है। तो गाइस, कैसी लगी वीडियो? और अगर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कमेंट कर दीजिए। अगली वीडियो में हम मिलते हैं, बाय।